हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से एक नया वीडियो पे स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स हम सीखेंगे फ्रेंड्स वीवो मोबाइल के अंदर फ्रेंड्स ये जो कीबोर्ड होता है फ्रेंड्स, कीबोर्ड का फ्रेंड्स जब हम टाइप करते हैं तो फ्रेंड्स जो वाइब्रेशन और साउंड प्रोड्यूस होता है तो फ्रेंड्स उसे ऑन कैसे करें, ऑफ कैसे करें। सो फ्रेंड्स, अगर आपको भी कीबोर्ड का वाइब्रेशन और साउंड ऑन ऑफ करना है तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक देखते रहिए। और फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स ये जो कीबोर्ड है उसका फ्रेंड्स साउंड और वाइब्रेशन ऑन ऑफ करने के लिए फ्रेंड्स आपको जाना होगा। फ्रेंड्स वहाँ पर देखिए सेटिंग का आइकन, तो फ्रेंड्स आपको ये जो सेटिंग का आइकन है उसके ऊपर ऐसे क्लिक करना होगा। और फ्रेंड्स उसके ऊपर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने वहाँ पर देखने को मिलेगा प्रीफरेंस, तो फ्रेंड्स आपको ये प्रीफरेंस पर क्लिक करना होगा। और फ्रेंड्स उसके बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे आना होगा। और फ्रेंड्स नीचे आने के बाद फ्रेंड्स आप वहाँ पर देखिए साउंड ऑन की प्रेस, तो फ्रेंड्स आपको ये जो ऑप्शन है उसे ऑन कर देना है। और फ्रेंड्स ऑन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने नीचे एक ऑप्शन आएगा वॉल्यूम ऑन की प्रेस, तो फ्रेंड्स आप वहाँ से आपका जो कीबोर्ड है की प्रेस है तो फ्रेंड्स आप उसका साउंड यानी वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप वहाँ से वॉल्यूम कम ज़्यादा कर लीजिएगा अपने मन मुताबिक, आपको जितना चाहिए इतना आप कर लीजिएगा। मैं फ़िलहाल इतना रखता हूँ क्योंकि ज़्यादा करने से बैटरी ज़्यादा ख़त्म होता है। तो फ्रेंड्स मैंने 49% रख दिया, तो फ्रेंड्स आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। और फ्रेंड्स नीचे देखिए वाइब्रेट ऑन की प्रेस, और फ्रेंड्स जो की प्रेस होता है या कीबोर्ड होता है फ्रेंड्स उसका जो वाइब्रेशन होता है तो फ्रेंड्स आपको ऑन करने के लिए फ्रेंड्स ये जो बटन है उसे ऑन कर देना होगा। और फ्रेंड्स देखिए ये बटन ऑन करने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने ये ऑप्शन आ जाएगा, तो फ्रेंड्स आपको वहाँ से वाइब्रेशन स्ट्रेंथ ऑन क्रीपिस सॉरी के प्रेस, तो फ्रेंड्स आपको वहाँ से वाइब्रेशन स्ट्रेंथ सेट करना है, आप वहाँ से कम ज़्यादा कर सकता है। तो फ्रेंड्स मैं 50% रख दिए, 51%। तो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अगर फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग।